तुम भी अगर जूनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पर टाइपिंग की तैयारी करना चाहते हो और टाइपिंग को लेकर यहाँ पर कहाँ पर है हो, तुमको पहले कहूँगा कि यहाँ पर ये मेरी वीडियो थोड़ा देख लो। बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं है, ठीक ठाक है, लेकिन एक बार फिर भी देख लो। तो देखो तुमको सिर्फ चाहिए 30 वर्ड पर मिनट, ठीक है, और हिंदी में चाहिए 25 वर्ड पर मिनट। ये कुछ जरूरी चीजें होती हैं, ठीक है। कहीं से कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं है, किसी को पैसा देने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही कम संसाधन में 200-300 रुपए में यहाँ पर तुम टाइपिंग सीख सकते हो, घर पर भी या फिर कहीं जाते हो वहाँ भी सीख सकते हो। तो इसके लिए मैं कहूँगा कि टेलीग्राम से जुड़ जाओ, ठीक है, वहीं बता दूंगा। या फिर इसकी वीडियो चाहिए कि कौन से एप्लीकेशन पर सीखें, कैसे, तो इसके लिए भी तुम कमेंट में बता सकते हो, ठीक है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो। थैंक यू।